हेलो दोस्तों, मैं डॉक्टर शैलेंद्र शर्मा मानव आयुर्वेदा से। दोस्तों, यदि आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें एवं बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि हमारे अपलोड होने वाले वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। सर्दियों का सीज़न स्टार्ट हो चुका है दोस्तों, और इस सीज़न में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम लोगों को जुकाम और खांसी की होती है। जुकाम को क्योर करना तो आसान हो जाता है, लेकिन यदि हम परहेज ना करें और अव्यवस्थित खान पान और रहन सहन को बरतते हैं तो जुकाम ठीक होने के बाद खांसी शरीर में रह जाती है और जो बहुत कष्टदायी होती है। खांसी को दो प्रकार से मेनली जाना जाता है, ड्राई कफ और वेट कफ। सूखी खांसी और गीली खांसी। गीली खांसी में कफ गाढ़ा और मात्रा में ज़्यादा निकलता है। सूखी खांसी में कफ बहुत कम मात्रा में निकलता है और खांसते हुए बहुत ज़्यादा कष्ट सहन होता है। तो मैं आज आपके लिए कुछ ऐसे फॉर्मूले लेके आया हूँ जो इन दोनों में बहुत लाभदायक होंगे। और कल मैं एक ऐसा वीडियो बनाऊँगा जिसमें आप कैसे खांसी के यानी कास को कैसे आप डायग्नोस करोगे और उसके अकॉर्डिंग क्या आप मेडिसिन्स प्रिस्क्राइब कर सकते हो या सेल्फ बना सकते हो। तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों, आपको 2 पान के पत्ते लेने होते हैं और सौंठ और काली मिर्च और पिपली जिसे त्रिकटु चूर्ण कहते हैं, इस चूर्ण को लेना होता है। शहद लेना है और थोड़ी सी मात्रा में आपको घी लेना है, गाय का घी। पान के पत्तों का रस निकाल कर उसे एक कटोरी में डाल लें और उसमें 5 चुटकी त्रिकटु चूर्ण और शहद आधा चम्मच और आधा चम्मच से कम मात्रा में घी। इस पेस्ट को तैयार करके इसको दिन में 3 से 4 बार आप चाटें और चाटने के आधा घंटे पहले और आधा घंटे बाद तक आपको कोई भी खान पान नहीं लेना है। यदि आपको पीना है तो गुनगुना पानी यूज़ करें। दूसरा फॉर्मूला है, अदरक के रस को निकालें। अदरक के रस को निकाल कर उसमें हल्दी का पाउडर आधा चम्मच डाल लें और उसमें थोड़ा सा घी मिला लें और फिर इसे पी जाएं। इससे भी खांसी में तुरंत आराम मिलता है। नेक्स्ट मैं आपको एक ऐसा पॉइंट बताऊंगा, रात में आप 1 गिलास दूध में आधा चम्मच हल्दी का पाउडर डालकर उसे रोज़ इसका सर्दियों के सीज़न में ज़रूर सेवन करें। यह हल्दी का पाउडर आपकी बॉडी के सारे टॉक्सिन्स को ख़त्म करता है, बॉडी से निकालता है, बॉडी की इम्यूनिटी पावर बढ़ाता है, जिससे आपको किसी प्रकार की एलर्जिक रिएक्शंस या दमा या खांसी की समस्या नहीं होती। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आया है तो लाइक एवं सब्सक्राइब करना ना भूलें और इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इससे हेल्प मिल सके। तो कल की वीडियो के लिए वेट करें। मैं कल कफ पर बहुत अच्छा यानी खांसी पर बहुत अच्छा वीडियो लेके आ रहा हूँ जो संहिताओं से कलेक्ट करके आपके लिए स्पेशली बनाया है और बहुत ही अद्भुत नुस्खों के साथ पेश किया जाएगा। तो दोस्तों, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।